देश भर में ईद उल अजहा का त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाया गया। ग्वालियर जिले के भितरवार में भी शासन की गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए ईद मनाई गई। इस दौरान मुस्लिम समुदाय ने नमाज अदा करते हुए अच्छी बारिश की दुआ की। बता दें कि सुबह से ही मुस्लिम समुदाय के लोगों ने भितरवार की ईदगाह मस्जिद पर हाफिज मोहम्मद अबरार वार्ड क्रमांक 2 मोती मस्जिद पर हाफिज मोहम्मद सद्दाम ने मुस्लिम समुदाय के लोगों को ईद उल अजहा की नमाज अदा कराई। नमाज के दौरान हजारों मुस्लिम साथियों ने अच्छी बारिश और कोरोना के प्रकोप को खत्म करने, अमन चैन भाईचारा बने रहने की अल्लाह ताला से दुआ की। वहीं आज के दिन मुस्लिम समुदाय के लिए खास दिन माना जाता है। इस दिन ईद की नमाज के बाद मुस्लिम साथी अपने अपने घर कुर्बानी करते हैं। ये दौर लगातार 3 दिन तक चलता है। वहीं ईद के मौके पर प्रशासन की सक्रियता देखने को मिली। कल रात से ही पुलिस ने नगर में फ्लैग मार्च निकाला। वहीं सुबह से ही मस्जिदों के बाहर प्रशासन मुस्तैदी के साथ दिखता नजर आया। इस मौके पर एसडीएम अश्विनी कुमार रावत, एसडीओपी अभिनय कुमार बारंगे, तहसीलदार श्यामू श्रीवास्तव, नायब तहसीलदार कमल सिंह कोहली, थाना प्रभारी पंकज त्यागी सहित मुस्लिम समुदाय के कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सफी खान, मंडल अध्यक्ष मान खान सहित नगर के राजनेता भी मुस्लिम समुदाय को ईद की मुबारकबाद देने मस्जिद पहुंचे। पूर्व नगर परिषद अध्यक्ष सतीश मंगाइया, ब्लॉक अध्यक्ष कांग्रेस मन्नू यादव, भाजपा मंडल अध्यक्ष नितेश जैन सहित तमाम राजनेता उपस्थित रहे। संभागीय हेड इमरान खान की रिपोर्ट।